नमस्कार, वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। 14 अप्रैल को लॉकडाउन खत्म होने के बाद क्या ट्रेनें चलेंगी? सभी के मन में ये सवाल जरूर उठ रहा होगा। तो चलिए आपको बताते हैं इसके पीछे की पूरी सच्चाई। दरअसल एक रिपोर्ट के मुताबिक रेलवे मंत्रालय ने 15 अप्रैल से संभावित ट्रेन परिचालन के मद्देनजर कोरोना वायरस संबंधी प्रोटोकॉल तैयार कर लिए हैं। इसके तहत यदि 15 अप्रैल से ट्रेनें चलती हैं, तो रेल यात्री को एयरपोर्ट की तर्ज पर ट्रेन छूटने से 4 घंटे पहले स्टेशन पहुंचना होगा। इससे स्टेशन पर यात्री की थर्मल स्क्रीनिंग की जा सकेगी। स्टेशन पर केवल आरक्षित टिकट वाले यात्री को प्रवेश करने की अनुमति होगी। इस दौरान प्लेटफॉर्म टिकट की बिक्री नहीं होगी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक रेलवे दस्तावेजों के अनुसार रेलवे सिर्फ नॉन एसी ट्रेन ही चलाएगा। ट्रेनों में एसी श्रेणी कोच नहीं होंगे। यात्रा से 12 घंटे पहले यात्री को अपनी सेहत की जानकारी रेलवे को देना जरूरी होगा। कोरोना संक्रमण के लक्षण पाए जाने पर रेल यात्री को बीच सफर में ट्रेन से जबरन उतार दिया जाएगा। यात्री को 100% रिफंड वापस दिया जाएगा। रेलवे वरिष्ठ नागरिकों को सफर नहीं करने का सुझाव भी देगी। कोच में यदि किसी यात्री में खांसी, जुकाम, बुखार आदि जैसे कोरोना वायरस जैसे लक्षण पाए जाते हैं, तो टीटीई और अन्य रनिंग स्टाफ ऐसे यात्री को बीच रास्ते में ट्रेन रुकवाकर नीचे उतार दिया जाएगा। ट्रेन के सभी चारों दरवाजे बंद रहेंगे, जिससे गैर जरूरी व्यक्ति का प्रवेश नहीं हो सकेगा। ट्रेन पूरी तरह से नॉन एसी होगी और नॉन स्टॉप चलेगी। जरूरत के मुताबिक एक या फिर 2 स्टेशन पर ही रोका जा सकता है। ट्रेन की कोच की साइड बर्थ खाली रहेगी, जिससे सोशल डिस्टेंसिंग का पालन किया जा सके। इसके अलावा एक कैबिन में सिर्फ 2 यात्री सफर करेंगे। एक रिपोर्ट के मुताबिक रेलवे अधिकारी ने बताया कि ट्रेन परिचालन संबंधी प्रोटोकॉल तैयार है। कोरोना पर गठित मंत्रियों के समूह के निर्देश और सुझाव के अनुसार उक्त प्रोटोकॉल को यथावत अथवा बदलाव के साथ लागू किया जाएगा। उन्होंने बताया कि उत्तर भारत में 307 ट्रेन चलाने की योजना है। इसमें से एडवांस बुकिंग के चलते 133 ट्रेन में सीट हाउसफुल होने के कारण लंबी वेटिंग चल रही है। वेटिंग टिकट को रद्द किया जाएगा। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक यदि 15 अप्रैल से ट्रेनें चलती हैं, तो स्टेशन पर ही प्रवेश के दौरान रेल यात्रियों को मास्क और दस्ताने भी दिए जाएंगे। इसके एवज में यात्रियों से मामूली शुल्क लिया जाएगा। स्टेशन और ट्रेन में यात्रियों के लिए मास्क लगाना अनिवार्य होगा। कमोवेश रनिंग स्टाफ को भी मास्क और दस्ताने पहनने जरूरी होंगे। कोच के अंदर बाहरी वेंडर का प्रवेश पूरी तरह से वर्जित होगा। इस खबर में फिलहाल इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहिए वन इंडिया हिंदी के साथ।